अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं अपने चैनल को फिर से रीस्टार्ट करने जा रही हूँ। अगर आपको मेरे चैनल पर रेसिपीज़ और ब्लॉग्स देखना है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपनी वीडियो की क्वालिटी और वॉइस क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए मैंने यहाँ पर एक माइक मंगाया है जो कि मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था। आज ही मुझे रिसीव हुआ है। मैं उसे अनबॉक्स कर रही हूँ और इसी से मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड भी कर रही हूँ। आपको कैसी लगी इसकी क्वालिटी मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको लिंक चाहिए है तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देती हूँ, आप वहाँ से जाकर इसे बाय भी कर सकते हैं। और बहुत ही सस्ता मुझे ये पड़ा है। मुझे ये सिर्फ 251 में पड़ा है। 251 रुपये का मैंने इसे परचेज